अभी तक ये माना जाता था कि नॉन अलाइनमेंट जो है वो इसलिए बनी है कि जब भी दो सुपर पावर्स के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो तो वहाँ ये मीडिएटर का काम करे। लेकिन धीरे धीरे ग्रेजुअली द नेचर ऑफ नॉन अलाइनमेंट चेंज, लेकिन धीरे धीरे इसका स्वरूप जो है वो चेंज होने लगा टू गिव ग्रेटर इंपॉर्टेंस टू इकोनॉमिक इशूज़। और धीरे धीरे ऐसा लगने लगा कि ये इकोनॉमिक इश्यूज़ पे ज़्यादा फोकस कर रही है। और फोकस करना इसका नेचुरल भी था, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज़ ने सारे इकोनॉमिक रिसोर्सेज पे अपना कब्जा जमाया हुआ था, और ये पुअर कंट्रीज़ इनको ग्रो करने के लिए ये ज़रूरी था कि कुछ इकोनॉमिक फ्रीडम इनको भी मिले ताकि ये ग्रो कर पाएँ।